हेलो फ्रेंड्स, अगर आपके पास रेडमी का एक फ़ोन है और उसमें आप इसकी साउंड वाली सेटिंग बनाना चाह रहे हो तो साउंड वाली सेटिंग किस तरह से बनानी है, तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि रेडमी के फ़ोन में साउंड सेटिंग किस तरह से बनानी है। सबसे पहले आपने अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो इसके बाद नीचे आ जाना है और हमें यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है साउंड एंड वाइब्रेशन। साउंड भी है, वाइब्रेशन भी है, तो आपने इसको ओके कर देना है। इधर से हम इसकी रिंगटोन वाली सेटिंग है, अलार्म है, नोटिफिकेशन है, ये सेटिंग सारी आपने बनाना है। तो कैसे मीडिया वालों को भी फुल कर देना है और रिंगटोन को भी आपने जहाँ चाहना है वहाँ पे रख देना है। तो इसके बाद अलार्म वाले टोन भी आप सेट कर सकते हो। तो इस तरह से आपने इसको फुल कर देना है। तो इसके बाद आपकी कोई भी कॉल मिस नहीं होगी, तो इस तरह से ये सेटिंग ओके हो जाएगी और इसको जैसे ही फुल करेंगे तो हमारी कॉल मिस नहीं होगी और हमें नोटिफिकेशन आ जाएगा और रिंगटोन बजेगी। तो साउंड इन्हेंसमेंट होती है, साउंड इन्हेंसमेंट, इसको भी एडजस्टमेंट, मल्टीपल ऑडियो सोर्स, इसको भी आपने ऑफ रहने देना है। ये आपकी कंपनी है। साइलेंट मोड, अगर आप मोबाइल को साइलेंट मोड पे लगाना चाहते हो तो इसको ऑन कर देना है। रिंगटोन बिल्कुल साइलेंट हो जाएगी, वो देखो साइलेंट हो गई। अभी दोबारा बढ़ गया ना। तो इस तरह से आप साइलेंट मोड लगाना चाहते हो तो साइलेंट मोड लग जाएगा। तो आपकी जो भी कॉल आएगी साइलेंट पे रहेगी, साइलेंट मोड एंड साइलेंट मोड। तो इसको भी आप अगर ऑन करना चाह रहे हो तो ऑन कर दो। ये दोनों साइलेंट होगी, यानी कि मीडिया वाली और रिंगटोन वाली साइलेंट होगी। तो इन दोनों को आपने ऑफ कर देना है, तभी आपका मसला हल हो जाएगा और आपकी आवाज़ आती रहेगी। इधर है एडिशनल सेटिंग, यहाँ पे है डायल पे टू, टैप साउंड, प्ले साउंड वाइल टेकिंग स्क्रीनशॉट ले रहे हैं या डिवाइस को बंद कर रहे हैं या लॉक कर रहे हैं। टच साउंड है, इधर आपने सेटिंग कर लेनी है। इसको भी, ये भी बहुत सी सेटिंग है, आपने यहाँ से भी जो ऑप्शन बंद करना है बंद कर सकते हो। इसको आप अगर बंद करना चाहते हो तो बंद कर दो, क्योंकि ये फालतू में ऐसे आपकी बैटरी कंज्यूम करती रहती हैं। और आपने सिर्फ लगा देनी है लॉक साउंड, चाहे लॉक खुलता है तो पता चल जाता है भी हमारे मोबाइल का लॉक शायद खुल गया है। तो ये दूसरी वाली तमाम सेटिंग आपने बंद कर देनी है इस तरह से। तो इसके बाद आपने नीचे आना है वाइब्रेट फॉर कॉल। अगर आप चाहते हो कि आपके फ़ोन की कॉल भी आए और वो वाइब्रेट हो, तो इस तरह से आप यहाँ से सेटिंग बना सकते हो। वाइब्रेट एंड साइलेंट हो, वाइब्रेट करे लेकिन साइलेंट में हो लेकिन वाइब्रेट करता है, तो इस तरह से ये साइलेंट में आ जाएगा और वाइब्रेट करता रहेगा और ये आवाज़, घंटी की आवाज़ नहीं देगा। साउंड इफेक्ट भी हैं, इसमें आपने जो चाहना है वो लगा लेना है। तो इसके बाद यही वाली सेटिंग है, मैंने जो आपको बताई, आपने रेडमी के फ़ोन की यही सेटिंग रखनी है। तो ये इसके ऊपर अलार्म भी लगा हुआ है, अलार्म भी मुख्तलिफ होते हैं, तो आपने भी जो अपनी मर्ज़ी के चाहे लगा सकते हो। नेचर वाले होते हैं, दूसरे वाले होते हैं, फ्लिकर वाले होते हैं, मॉर्निंग ड्यू होता है। तो इस तरह से ये रिंगटोन और आप अपने गाना शाना ये भी अलार्म पे लगा सकते हो। रिंगटोन यहाँ पे आ जाती है कि आपने कौन सी लगानी है, ये वाली लगानी है या मी जैज़ वाली लगानी है। यहाँ से आप अपने फ़ोन की रिंगटोन की सेटिंग कर सकते हो। अभी हमारा फ़ोन पे ये वाली रिंगटोन लग गई है, देखो। तो ये इस तरह से आपने अपने मोबाइल की रिंगटोन की साउंड सेटिंग बना लेनी है। और अगर ये सब चीज़ें काम नहीं करी, आवाज़ नहीं दे रही, तो आपके फिर स्पीकर का इशू होता है, तो फिर आपने स्पीकर को बनवाना होता है या एक बार मोबाइल को बंद कर देना है, तो दूसरी बार जैसे ही खोलेंगे तो आपका फ़ोन में रिंगटोन आ जाएगी। तो वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आपके बाय।